औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बुजुर्गों, हम साथियों, मेरे माँ बहनों, मासूम बच्चों, ये मासूम बच्चों के लिए जो नज़ला, सर्दी, बुखार अक्सर बच्चों को होती है। इस सर्दी के दिनों में, सर्द के दिनों में जो माँ का दूध पीते हैं बच्चे, माँ अगर पानी में हाथ डाल दी कुछ भी है तो उसके वजह से क्या है, बच्चे को सर्दी पकड़ती है बार बार। तो वो सिरपा डाल डाल के बच्चों को ये कफ बन रहा है, कफ पित्त में खांसी होना बच्चे को, और बुखार, शदीद की बुखार आना। मैंने मेरे सेंटर पे जो बच्चों को बुखार आती है, नज़ला होता है और कफ बनता है, मैं इनके लिए सिर्फ कलर के नुक्तों से इलाज करता हूँ। मैं दवाई कुछ भी नहीं देता हूँ। मैं बड़े लोग हैं, बड़े डिजीज है तो मैं दवाई देता हूँ। जो सीरियस पेशेंट हैं, जो तकरीबन दर्दों को भी मैं कलरों से और थेरेपी से मैं हील करता हूँ। फिर इंशाल्लाह बताता हूँ कलर से इलाज कैसा होता है। सर्दी ख़त्म होती है। जो सर्दी कलर के नुक्ता कान लगाना है, मैं बता रहा हूँ, आप गौर फिक्र से देखिए। ये थम होता है, थम के एरिया में आप यहाँ देखिए कि अंगूठे पे नोज का पॉइंट कहाँ है। ये नोज का पॉइंट देखिए, यहाँ पे नोज का पॉइंट है। ये इस सुजोग थेरेपी में, ये कलर थेरेपी में ये पॉइंट्स होते हैं। आप इधर एरिया में बच्चे को, आपके मासूम को, जिगर के टुकड़े को आप इधर काला मार्कर से इधर लगा देंगे। आपके घर में मार्कर मौजूद नहीं है, काला मार्कर नहीं है, तो इंशाल्लाह एक काली मिर्च का दाना, ये काली मिर्च का दाना लीजिए। ये बच्चे को ये मेडिकल टेप की मदद से ऐसा लगा दीजिए, है ना। मेडिकल टेप से लगा देना है। लगा के रात भर के लिए छोड़ दीजिए। उसके नज़ला हो गया, जुकाम हो गया और उसके बाद में खांसी कम नहीं हो रही, बच्चे को पुरानी खांसी है, कम नहीं हो रही, तो लहसुन लेना है। दो लहसुन के पोतियां लो, लहसुन में एक बीच से चीरी मारो, कट करो, कट कर कर इसको मेडिकल टेप से आप, ये लंस का एरिया यहाँ होता है, हाथ में ये पॉइंट्स होते हैं, यहाँ पे ऐसा लगा देंगे, चिपका देंगे मेडिकल टेप की मदद से। दो साइड लगाना है, मैं लहसुन ख़राब नहीं करना चाह रहा हूँ, तो आप ऐसा लगा देंगे। इंशाल्लाह लहसुन निकाल देना है, छिलटा उतार देना है, उतार कर ऐसा लगा के छोड़ देना है रात भर के लिए। ये हाथ पे लगा सकते हैं। हाथ पे बच्चा अगर पैर, हाँ, पैर पे भी लगा सकते हैं। हाथ पे बच्चा निकाल दे रहा है, मुट्ठी बना के निकाल दे रहा है, तो पैर पे हाथ में लगा दीजिए। सुबह तक उसकी खांसी कम हो जाती, नज़ला कम हो जाता। और खुदा ना खास्ता कई बच्चों को बुखार का शिद्दत का रहता, बुखार शिद्दत रहती, तो वो मार्कर से, ब्लैक मार्कर से ये थम पे हेड का एरिया ये होता है, ये एरिया पे ये पूरा ब्लैक कर देना है। हेड देखिए, हेड कहाँ है, एक उंगली पे, थम पे आपने इस पे ब्लैक कर देंगे, पूरा काला कर देंगे। इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से, गफूर रहम की मर्जी हो गई, चंद देर में, चंद सेकंड में आपकी बुखार बच्चे की उतर जाएंगी। और आपके घर में बुजुर्ग है, बुजुर्गों को भी लगाइए। ये क्या है, दवा से बच के रहते हैं, गोलियों से बच के रहते हैं, सिरपों से बच के रहते हैं, और बेहतरीन इसका इलाज है कलर थेरेपी से, कलर के नुक्तों से बहुत सारे इलाज होते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये वीडियो शेयर करिए। आपके घर में मासूम बच्चे नहीं हैं, बुजुर्ग नहीं है, तो हर किसी घर में बुजुर्ग मौजूद है, मासूम बच्चे मौजूद थे, उन लोगों को आप ये वीडियो वहाँ तक पहुँचाइए। कल में रहते, अल्लाह की दुआ, हमारी दुआ में रहते। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
इलाज को क्रोमेथेरेपी कहा जाता है। रंग या रोशनी से अमराज का इलाज इस कदर आसान है कि मामूली सूझबूझ का आदमी भी इससे फायदा उठा सकता है। रंग हमारे करियर की बुनियाद बन सकते हैं, हमारे तर्ज जिंदगी का इजहार कर सकते हैं। हमारी पसंद और नापसंद का इंतखाब भी इन्हीं की मरहून मेहनत है और जिंदगी में तफरीह भी रंगों के बगैर नामुमकिन है। तो किसी ने कहा